और गाड़ी हमारी बिल्कुल ये ओपन एरिया में खड़ी हुई है और अभी तक जितनी भी बारिश हुई है इसके ऊपर हुई है। तो अभी इसे यहाँ से लेके चलते हैं और इसका फिर घर में जाके ना इसे अच्छे तरीके से साफ वगैरह। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के बबरकत नाम से जो दिलों के भेद खूब जानता है। वेलकम टू बैक माई चैनल साहब जी कॉस्मेटिक। संडे का दिन और अभी भी मैं गाड़ी लेने के लिए आया हूँ क्योंकि 2-3 दिन हो गए नूर की तबीयत थोड़ी सी नासाज है। तो यहाँ से डॉक्टर साहब से भी मेडिसिन ली है पर उसे अभी तक ना इतना ज़्यादा आराम नहीं आ रहा जितना आम रूटीन में होना चाहिए। तो अभी जो डॉक्टर नूर की स्पेशल अपनी डॉक्टर है, अभी उसके पास उसे लेकर जा रहे हैं। तो इंशाल्लाह फिर वहाँ पर जाएगी और उसे जाते साथ ही इंशाल्लाह जैसे ही वो मेडिसिन देंगे तो ये अपनी रूटीन पर दोबारा वापस आ जाएगी और इसकी तबीयत पहले से ज़्यादा ठीक हो। और गाड़ी में तेल भी ना होने के बराबर है। चलें अभी फिर पहले तो इसमें पेट्रोल वगैरह डलवाते हैं ना और उसके बाद फिर नूर को उसके डॉक्टर के पास लेके जाते हैं क्योंकि हमें पता है उसके अलावा डॉक्टर के अलावा इसे ना जल्दी किसी से आराम नहीं आता। तो अपनी तरफ से तो हमने पूरी कोशिश कर ली है। तो अभी हमें यही महसूस हो रहा है भाई उसके पास लेकर जाएंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, नहीं तो फिर आने वाले वक्त में ज़्यादा परेशानी का बायस न बने। तो अभी ये गाड़ी मैं घर की तरफ लेकर जा रहा हूँ और नूर को फिसाल लेते हैं। और जी ये नूर भी बिल्कुल रेडी हो चुकी है तो अभी हम घर से जाने लगे हैं। तो नूर बेटा आप कहाँ जा रहे हो? मेरे ताई ने। तो मेरे बेटे को क्या हुआ है? बाहर चढ़ा है। जी ये ना काफ़ी 3-4 दिन से नूर की तबीयत थोड़ी सी नासाज है। तो मेडिसिन भी ली है पर इसे ना कुछ फ़र्क महसूस नहीं हो रहा। अभी भी इसका जो टेम्परेचर है ना वो काफ़ी नॉर्मल से ज़्यादा हाई है। तो अभी जा रहे हैं तो इसकी मेडिसिन लेकर आते हैं। तो इंशाल्लाह मेरा बेटा जैसे ही दवाई खाएगा तो फिर से बादर बेटा बन जाएगा। तो आप फिर बादर बेटा बन जाओगे ना? हाँ शाबाश। मैंने डबल रोटी लेके आनी है। डबल रोटी भी लेकर आनी है और बोतल बाहर की हालत में भी इस बोतल सलेंटी पिज़्ज़ा बर्गर ये चीज़ें नहीं भूल रही। पानी अब बच्चों को कौन समझाए ये चीज़ें इनके लिए नुकसानदेह है। और ख़ास तौर पर तो ये बोतल पर ये बच्चे हैं इन्होंने तो ये इन चीज़ों से इनको कोई मतलब नहीं, कुछ भी नहीं लेकर देना है। मैंने सिर्फ आपको डबल रोटी लेके देनी है बस। ठीक है ना? मुंह से हाथ बाहर निकाल बेटा। बेटा ये बर्गर भी लेके देना। चलो बर्गर भी ले दूंगा और बोतल पिज़्ज़ा ये बेटा ये चीज़ें नहीं लेके देनी है। आपकी तबीयत पहले ही नहीं ठीक है। बर्गर लेके देना। जी बर्गर ले दूंगा। ठीक है हाँ ओके अल्लाह हाफिज़ बाय बाय कर। चलो जी नूर तो रेडी होकर अपनी गाड़ी में बैठ गई है। तो नूर आपने बेटा इस गाड़ी में जाना है? नहीं। और गाड़ी कौन सी गाड़ी में? तुमकी गाड़ी पे। अच्छा और ये भाई नूर की गाड़ी है और नूर की गाड़ी को भी हमने नंबर भी लगवाया हुआ नूर 1। ठीक है तो ये अब थोड़ा सा गाड़ी का इसके साथ हादसा पेश है जिसकी वजह से इसका वो सामने वाला जो होता है स्टीयरिंग के आगे लगा होता है शीशा वो भी इसने तोड़ दिया है और भी इसमें काफ़ी हद तक नुकसान हो चुका है। तो अभी ये नूर बैठा हुआ है। तो नूर इस गाड़ी को बेटा ले चलते हैं। नहीं। क्यों? अच्छा नूर कहती है ये गाड़ी लेके जाएंगे तो ये पंचर हो जाएगी। तो बेटा पंचर लगवा लेंगे पंचर हो जाएगी तो फिर मैंने नहीं ला लेनी है। अच्छा चलो जी ठीक है। चलो जी ये चाबी भी इसने पकड़ी हुई है। तो अभी भाई नूर की गाड़ी पे नहीं हम जा रहे, हम भाई नूर के पापा की गाड़ी पे जा रहे हैं। ठीक है ऐसी ही है? आप मेरे साथ जा रहे हो और हम जा कहाँ रहे हैं? आपको हुआ क्या है? चलें जी चलें बेटा आज आपकी दवाई लेकर आते तो इंशाल्लाह मेरा बेटा ठीक हो जाएगा और बाकी फिर लव यू हो गया। ठीक है